फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। माय नेम सी बट्टू मजाले को फ्रेश वीडियो से मैं दवाई लेना आया सीगा मखदूम वाली। तो मेरे बाल लैब भी बहुत ज़्यादा इस वास्ते मैं प्रोग्राम से स्टे किया। मैं कहा चलो बारिश रुकेगी तो फिर बाकी मेरी तूफान बहुत आ रहे हैं। मेरे तो कड़ियाँ डिग्गियाँ मोटरसाइकिल मेरा पीछे खड़ा। मैं कहा चलो थोड़ा भी दिखाइए भी कैसा हो रहा है। मेरे घरों फोन आया भी मेरे कार से मैं कहता कुछ भी आनी मुल्तान दी आती जाए फिर बारिश फिर सोना मौसम है। मैं रोड पर खड़ा फिलहाल पेट्रोल पंप पे बारिश शदीद है, बदल भी काफ़ी ज़्यादा है। इधर धूड़ भट्टी भी है। तो देखो सीधियाँ खड़ियाँ वज रही। देखो भांडे वाले भाई भी इतने उतरे ने तो स्टे किया है क्योंकि बारिश ज़्यादा है। बाकी बंद सवारियाँ तो भजेल जाते हैं, असं की कर सकते हैं। फिलहाल बारिश रोकी है तो मैं भी हम अगे तुरदा थोड़ी बहुत आई सीकनियाँ बाकी महसूस हो रही है। बस थोड़ा बहुता पैंदा सीगा मैं हम रुक गया तो मैं भी सफर नबेड़ते दिन छिप रहा ये ना कि मुसीबत हो जाए ज़्यादा तो आज अगे चलते हैं जी। तो दोस्तों असी इतने बस्ती लोग शहर के आ चुके हैं तो इतने साडा एक क्लीनिक है साढ़े चाचे का। तो असी इस क्लीनिक पर लिखे साढ़े चाचे का क्लीनिक है ऐशा क्लीनिक बस्ती मलूक के। अगर थोड़ी भी कोई बीमार हो तो इत्थे लैके आया करो। फिलहाल मरीज़ मैं गांह चक्की फिरदा क्योंकि काना डॉक्टर को ये सारे का ही डॉक्टर है। हाँ जी तो असी तो बाहर आके सीगा भी इत्थे स्टे करते हैं। नाल खड़े है जो साढ़े चाचे को काम करते हैं तो यह उन्होंने भतीजा है। तो मैं क्या चलो इत्थे रुकते हैं क्योंकि भेजदा मैं सारा ही गया एक सेफ्टी हाउस हो गई है। तो बाकी 4 तो भजे जाते हैं असी जाने तो खड़े हैं। देखो साढ़े कितनी बारिश आ रही ये हवा तो कितने कोई रोंदा होगा तो गाना हो लाया हो फिर मज़ा आता है। दोस्तों असी डॉक्टर को होए हैं तो मैं क्लीनिक फार्मेसी से आया। मैं चलो दवाई जी लिख के दी है लै लीए। डॉक्टर साहब दवाई कढ़ रहे अपनी जी सानू देनी है फिर मैं लैके जाऊँगा। बारिश भी तकरीबन रुक चुकी है बस थोड़ी थोड़ी होती है फिर घरे जाने फिर जो रस्ते जो गए थोड़ा वो दिखावे की बनता है। हाँ जी तो दोस्तों मैं सैर कर चुके हैं और मौसम थोड़ा ठीक होया बदल काफ़ी ज़्यादा असीं देख सकते हो। तो हुण थोड़ा बहुता बारिश रुकी है जी लै ली देखो वाल सवैरे जिंदगी रही तो मिलते हैं अगली वीडियो। चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। अल्लाह।